हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग। फ्रेंड्स, मैं आपके लिए आज लेके आया हूं ए पुलिस कार। यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, पुलिस इलेक्ट्रिक टॉय सीरीज लिखा हुआ है फ्रेंड्स। यहाँ पे आप देख सकते हैं रिमोट कंट्रोल है, फुल फंक्शन है फ्रेंड्स, और लाइट्स भी है फ्रेंड्स। यहाँ पे पुलिस इलेक्ट्रिक टॉय सीरीज यहाँ पे लिखा हुआ है फ्रेंड्स। 6+ एजेस है और यहाँ पे लिखा हुआ है 1/18 स्केल। बॉक्स के निचले हिस्से में देखेंगे तो यहाँ पे दिखाया गया है 3 बैटरी को हमें यहाँ पे इंसर्ट करना पड़ेगा फ्रेंड्स। और इधर देख सकते हैं आप, इस तरह का बॉक्स टाइप है फ्रेंड्स ये। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं अभी इस बॉक्स को अनबॉक्स करता हूं और देखेंगे हमारा ये पुलिस कार दिखता कैसे है। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स आप, हमारा कार व्हाइट और ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन यहाँ पे दिया गया है फ्रेंड्स। तो चलिए मैं इसका लॉक्स को यहाँ से खोल देता हूँ। अभी आ गया हमारा एक कार यहाँ पे। अभी हमें खोलना पड़ेगा ये रिमोट कंट्रोल यहाँ से। अभी हो गया रिमोट कंट्रोल भी अनबॉक्स टोटली। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स आप, ऑडी कार के जैसा ही हमारा कार दिखता है फ्रेंड्स। इसी तरह का आलीशान कार्स को दुबई का पुलिस लोग यूज करते हैं फ्रेंड्स। ये देख सकते हैं आप, रेड और ब्लू कलर में हैलोजन लाइट्स को भी यूज किया गया है फ्रेंड्स यहाँ पे, और हेडलाइट्स भी है, और पुलिस का लोगो भी यहाँ पे दिखाया गया है, और रेड व्यू कंट्री पुलिस यहाँ पे लिखा गया है फ्रेंड्स। देख सकते हैं इसका फुल व्यू इस तरह का है। और टायर्स देख सकते हैं फ्रेंड्स, उतना क्वालिटी का टायर्स यहाँ पे नहीं दिख रहा है फ्रेंड्स मुझे। और पीछे का व्यू इस तरह का है फ्रेंड्स। और निचले हिस्से में देखेंगे तो यहाँ पे एक फ्रंट व्हील एडजस्टमेंट है फ्रेंड्स, बैटरी सेक्शन है, और ऑन ऑफ बटन भी यहाँ पे है फ्रेंड्स। अभी मैं इस बैटरी सेक्शन को खोल दूंगा तो यहाँ पे दिखाई देगा 3 बैटरीज। इसमें 3 बैटरीज लगाना पड़ेगा फ्रेंड्स हमें खुद से। इसके साथ 3 बैटरीज तो मिलता नहीं है। मैं ऑलरेडी 3 बैटरीज इस पे लगा चुका हूँ फ्रेंड्स। अभी इसको क्लोज कर देता हूँ यहाँ से। अभी मैं ले रहा हूँ हमारा रिमोट कंट्रोल फ्रेंड्स। रिमोट कंट्रोल में मिल रहा है 2 बटन्स, फॉरवर्ड, बैकवर्ड और राइट लेफ्ट के लिए ये बटन्स है फ्रेंड्स। और यहाँ पे एक एंटेना दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स एक बैटरी कंपार्टमेंट, इसमें 2 बैटरीज लगाना पड़ेगा फ्रेंड्स। अभी मैं ऑलरेडी लगा चुका हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, पहले अभी देखते हैं हमारा ये देखिए बटन को ऑन ऑफ करने वाला बटन। मैं अभी ऑन ही कर देता हूँ इसको। देखिए इसका स्पीड, ये देखिए लाइट्स, ये देखिए स्पीड। फ्रेंड्स, ये कार आपको कितना अच्छा लगा प्लीज हमको कमेंट करके बता दीजिए। इसी तरह का टॉयज वीडियोस के लिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा फ्रेंड्स। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में, तब तक के लिए फ्रेंड्स बाय बाय फ्रेंड्स।